हम दोनों के बीच होगी महाजंग। This is war. वेलकम टू माय न्यू ब्लॉग। तो कैसे हैं आप लोग। और बारिश तो बहुत ही भयानक कर रहा है भाई, 2-3 दिन हो गया है खाली बारिश ही बारिश। और कल भी, आज सुबह से पूरा स्टार्ट है, कल परसों से पूरा स्टार्ट है बारिश। थमने का नाम ही नहीं ले रहा है, पूरा भयंकर। कहीं आने जाने का भी नहीं दे रहा, आने जाने का भी। तो गाइस जी जाने वाले थे ये सरायकेला, तो सरायकेला तो नहीं जा पाए। कल जाने वाले थे, शाम को निकले थे, शाम को नहीं मतलब 2-3 बजे जैसे निकले थे। उसके बाद फिर जैसे निकले बाज़ार गए, बाज़ार से थोड़ा आगे गए, हाँ बाज़ार से थोड़ा पार किए। तो उसके बाद बारिश करना स्टार्ट, पूरा बारिश करना स्टार्ट। तो धीरे धीरे करके जा रहे थे, बड़दा पुल पार हो चुके थे। फिर पार होने के बाद वहाँ पे जो एक चौक आता है, वो जो सरायकेला और चावसा जाने वाला चौक आता है ना, उसी में रुके हुए थे। तो वहाँ पे इतना बारिश किया भाई, बहुत ही बारिश किया। तो उसके बाद हम नहीं जा सके, पूरा वहीं पे 4 बज गया, 4 साढ़े 4 हाँ मतलब 4:30 बज गया, 4 बजे से पार हो गया, 4:30 हो गया वहीं पे। तो बोले अभी जाके क्या करेंगे, उधर तो रोड शो हो गया होगा। तो फिर बाद में खबर मिला कि कल रोड शो नहीं हुआ, आज रोड शो होगा। तो कल का कुछ हल्का फुल्का साउंड चेक हुआ वहाँ पे, और थोड़ा क्लिप मिला है साउंड चेक का, है ना। रोड शो नहीं हुआ है, आज रोड शो होने वाला है। तो कल मतलब बारिश, इतना बारिश हुआ ना, इसीलिए वहाँ पे रोड शो कैंसिल हो गया। और बस स्टैंड जहाँ पे मतलब नया बस स्टैंड बना है सरायकेला में, वहीं पे सेटअप लोडिंग हुआ। नदी किनारे बता जा रहा है, नदी किनारे नया बस स्टैंड हम भी नहीं देखे हैं किधर है। तो वहीं पे मतलब सेटअप लोडिंग हुआ है, वहीं पे रात को टेस्टिंग भी वगैरह हुआ है, सब कुछ हुआ है। तो ठीक है, चलिए आप लोगों को दिखाते हैं टेस्टिंग। क्लिप मिला, हम तो नहीं गए हैं, जो भी मिला है क्लिप के बगैर, मतलब क्लिप के बदौलत मिला है। तो आप लोग को चलिए दिखाते हैं। ओके सामना कर सकता हूँ, मगर सच्चा दोस्त कब खतरे पे उतरे ये समझना बहुत ही मुश्किल है। क्योंकि शक दोस्ती की नींव हिला देता है, और ऐसी दोस्ती को निभाना किसी मौत से कम नहीं। अब हम दोनों के बीच होगी महाजंग। This is war. पवंडर ला दूंगा, पवंडर। डीजे मनोहर राणा।
दुश्मनों का मैं अकेला सामना कर सकता हूँ, मगर सच्चा दोस्त कब खतरे में उतरे ये समझना बहुत ही मुश्किल है, क्योंकि शक दोस्ती की नींव हिला देता है, और ऐसी दोस्ती को निभाना किसी मौत से कम नहीं। अब हम दोनों के बीच होगी महाजंग, जिससे जोर बवंडर ला दूंगा बवंडर। डीजे मनोहर राणा। गाइस देख लिए कैसा प्रेशर मार रहा था और बेस भी तो बहुत अच्छा लग रहा था। और आप लोग ये हेडफोन लगा के सुनिएगा या फिर एयर ड्रॉप जो भी है वो लगा के सुनिएगा तो और मज़ा आएगा, वाइब्रेशन भी बहुत अच्छा है। और गाइस ये जो क्लिप हमको मिला है ये ग्रुप के थ्रू मिला है, मतलब हम एक ही ग्रुप में नहीं है, व्हाट्सएप में बहुत ग्रुप है उसमें जुड़े हुए हैं, तो ग्रुप से भी फ़ायदा मिला हमको ग्रुप में जुड़े होने का। तो जुड़ा रहना अच्छा है, कभी कहीं भी नहीं जा पाओगे तो ग्रुप में अगर कोई वीडियो भेज देगा तो मिल जाएगा, है ना। ये जय बोले का नया ग्रुप है उसमें से हमको मिला है। तो ठीक गाइज, और इसके बाद आपका यहाँ पे तो नहीं जा पाए, लेकिन नेटो में होने वाला है नेक्स्ट कंपटीशन होगा कि रोड शो होगा, वो अभी हम नहीं बता पाएंगे, वो जब आएगा उस टाइम पता चल जाएगा, है ना। नेटो में 20 तारीख को है गाइज, आप लोग आइएगा। मनसा पूजा के थ्रू ही होगा शायद, कि अभी तो गणेश पूजा का ही विसर्जन चल रहा है और मनसा पूजा का होगा, हाँ शायद मनसा पूजा का ही होगा वहाँ पे नेटो में। और राजनगर से किधर जाना पड़ता है हमको भी मालूम नहीं, नेटो नाम पहली बार सुन रहे हैं,
लेकिन नाम अगर सर्च कर रहे हैं ना मैप में तो वहाँ पे दूसरा कंट्री दिखा रहा है, बाहर देश का आ रहा है मैप में भी नहीं आ रहा नेटवर्क। अगर नेटवर्क के अगल बगल कुछ गांव वगैरह है तो उसका पता कर लेंगे, फिर चले जाएंगे, ज़्यादा जरूरत नहीं है। चलिए, यहाँ पे तो नहीं जा सकते, कोई बात नहीं, वहाँ पे चल जाएंगे। और अभी भी बारिश कर रहा भाई, देखिए थोड़ा देर पहले, इससे पहले बारिश नहीं कर रहा था, अभी पूरा बारिश कर रहा है। मतलब सुबह से कर रहा है, अभी थोड़ा सा छूटा था, थोड़ा सा, ज़्यादा भी नहीं। और ठीक है, तो मिलते हैं नेक्स्ट ब्लॉग में। बाय बाय। Yeah.